हेलो गाइस, लेट्स अनबॉक्स सीड बीट किट एंड डीआईवाई ब्रेसलेट यूजिंग दिस। इसमें बहुत सारी कलरफुल बीट्स आई हैं और इसके साथ बहुत सी थिंग्स मिली हैं जैसे सीजर, अल्फाबेट बीट्स, एवी लाइट और ट्विजर और बहुत सारे थिंग मिले हैं जिससे हम एक एस्थेटिक सा ब्रेसलेट बना सकते हैं। अब जब बीट्स आई गई हैं तो चलो इससे एक एस्थेटिक सा ब्रेसलेट बनाते हैं।